Gentlemen, welcome back to my channel. My name is Rahul Sharma and you're watching Fink Speaks. So Krishna has dropped a new freestyle on his own channel, not Kalamkar, on his own YouTube channel. It's called The Key. We all know that Krishna is teasing a key emoji on his Instagram stories for a couple of days now. And I was wondering what the heck is this all about? Is this a new track that he's dropping? Is this a new album? The so-called album this is dropping in the year. So... But we all know that Krishna's stories have a very, very deep meaning. So I was also wondering what the heck is this all about. And then I read somewhere that this track, The Key, is a wordplay on this book called Krishna the Key by an author called Ashwin Sanghi. I've read a couple of books from Ashwin Sanghi. I've read Sialkot Saga and The Chanakya's Chant. Both are really nice books. You should definitely check them out. But, you know, this is what Krishna is all about. He teases you in a way that you cannot even think about. So this track dropped last night and it's about 5 a.m. in the morning right now. And we're going to check out what exactly this track is all about. So without wasting any time, let's just jump right into it. So here we go. असलियत में हिप हॉप हम एक्ट नहीं करते, काफी बातें ये भरते गानों में परफेक्ट नहीं भरते, गालियां पकले जाके बेटा हम रिएक्ट नहीं करते, काफी रैपर थे मेरे साथ जो आज रैप नहीं करते। ओके, सो ही सेड असलियत, वन सेकंड, असलियत में हिप हॉप हम एक्ट नहीं करते, असलियत में हिप हॉप हम एक्ट नहीं करते, काफी बातें ये भरते गानों में परफेक्ट नहीं भरते, तेले जितनी गालियां बेटा हम रिएक्ट नहीं करते, गानों में परफेक्ट नहीं भरते, गालियां पकले जाके बेटा हम रिएक्ट नहीं करते, काफी रैपर थे मेरे साथ जो आज रैप नहीं करते। ओके, सो दिस कुड मीन टू थिंग्स। ही इज सेइंग काफी रैपर्स थे मेरे साथ जो आज रैप नहीं करते, व्हिच मींस ही इज बीन ग्राइंडिंग फॉर सच अ लॉन्ग टाइम। ही इज बीन रैपिंग फॉर ऑलमोस्ट 12-13 ईयर्स नाउ, एंड ही इज सेइंग कि जो मेरे साथ जिन लोगों ने शुरू किया था, दे डोंट रैप एनीमोर, दे हैव गिवन अप द हसल, दे हैव गिवन अप द ग्राइंड, दे हैव गिवन अप द ड्रीम ऑफ यू नो बीइंग अ हिप हॉप आर्टिस्ट, एंड आई हैव बीन ग्राइंडिंग for so many years, I've been hustling and I've achieved so much in last 12-13 years that I've been rapping. The other thing that this could mean is काफ़ी रैपर थे मेरे साथ जो रैप नहीं करते, which means that there are so many rappers who I was working with, they don't rap anymore, they're just doing it for views, they're just doing it for hype, they're just doing it for clout, they're not true to the art. Is maybe what he's trying to say, that they're just rapping just for the sake of it, just because they want to be famous. Okay. And then he had also mentioned काफ़ी देले गालियाँ बेटा हम रिएक्ट नहीं करते, which also means that people just want that beef with Krishna, that they don't rap anymore, they're just doing it for the sake of it, they're just doing it for fame, for views and things like that. Okay. मेरे साथ जो आज रैप नहीं करते, न जाने क्यों कर गए हमें स्टैब ऑन द बैक, किस तोपों की सलामी आई गो हैम ऑन द ट्रैक इन ने फुल टॉस पे। ओके, वन सेकंड। ओके, सो ही सेड, वन सेकंड, न जाने क्यों कर गए हमें स्टैब इन द बैक। ओके, व्हिच ऑब्वियसली मींस पीपल हु हैव गोन अगेंस्ट हिम, दे हैव गोन against everything that Krishna has done for them, they have stabbed him in the back, and then he says, "Stab on the back, ekis topo ki salami." Ekis topo ki salami, I go ham on the track. Ekis topo ki salami, 21 gun salute, and I go ham on the track. Okay, so ham, I think here means Lewis Hamilton, who is one of the greatest F1 racers of all time. So he's saying, इक्कीस तोपों की सलामी, आई गो हैम ऑन द ट्रैक, एवरी टाइम आई कम ऑन अ ट्रैक आई गो लिविस हैमिल्टन, विच मीन्स आई एम गोइंग टू विन दिस रेस, एवरी सिंगल टाइम आई कम ऑन द ट्रैक। सो ट्रैक ऑब्वियसली इज द F1 ट्रैक एंड द हिप हॉप ट्रैक दैट इज डूइंग राइट नाउ। सो ऑलराइट, दैट वाज अ रियली रियली गुड वर्ड प्ले। सलामी, आई गो हैम ऑन द ट्रैक, इन ने फुल टॉस पे मारी, मेरा हैंड ऑन द
कैच, ये तो किस्मत का है खेल और मैं मैन ऑफ द मैच। इन्होंने फुल टॉस में मारी एंड माय हैंड ऑन द कैच, ये है किस्मत का खेल और मैं मैन ऑफ द मैच। ओके, इज ही स्टैंडिंग इन एट 24/7 बिकॉज दिस लुक्स वेरी फेमिलियर टू मी। दिस आई नो इज दिस, आई डोंट नो, आई थिंक दैट दिस इज द DLF Cyber City 24/7, आई एम नॉट श्योर अबाउट इट बट दिस सीम्स लाइक इट। ओके, गुना माफ था, चुना मैंने रास्ता, इनके लिए खास था, मेरे लिए मजाक सा, खुदा से है राबता, पर जिगर इनका कांपता, फिंगर ऑन द ट्रिगर, मैं तो फिगर भी ना नापता, अपने शहर में नंबर एक, इसमें राय नहीं दो, निकालो की लटीन, यहाँ फ्रेंड्स बने फो। वन सेकेंड, बने फो, इसके वन सेकेंड, लेट्स गो अ लिटिल बैक। अपने शहर में नंबर एक, इसमें राय नहीं दो, निकालो गिलोटीन, यहाँ फ्रेंड बने फो। ओके, सो ही सेइंग आई एम द नंबर वन इन माय सिटी एंड देर आर नो टू वेज अबाउट इट, निकालो गिलोटीन। गिलोटीन इज दिस machine which was used back in the day to give capital punishments. You must have seen that in a lot of movies, jahan pe ek insaan ko ek machine pe rakha jata hai, you know, their head is on the machine and they drop this cutter on the head and they cut their head from the body. So that's called guillotine. But why has he spelled this as guillotine? गिलोटीन, अपने शहर में नंबर एक, इसमें राय नहीं दो, निकालो गिलोटीन, यहाँ फ्रेंड बन। मैं नहीं कर रहा यार, व्हाट द फक। दिस इज अ 1:38 फ्री स्टाइल एंड इज ड्रॉपिंग सो मेनी रेफरेंसेस। कोई आई थिंक सीरियसली कृष्णा को, किसी को इस गेम के रूल्स बताने चाहिए। आई कैन नॉट मेक अ 20-minute वीडियो फॉर अ 1:38 फ्री स्टाइल। यू सी हाउ ही हैज प्लेड ऑन दिस लाइन, अपने शहर में नंबर एक, इसमें राय नहीं दो, निकालो गिलो तीन, यहाँ फ्रेंड बने फो। What is this behavior, Krishna? What is this behavior? यहाँ friends बने फो, इस game का सरपंच, my six hit the floor, लोग काफी साथ पर किया art को ignore. And it's continuing with the same scheme in the next line. इस game का सरपंच, पांच, my six hit the floor. A6 is a shoe brand and A6 लोग काफी साथ पर किया आर्ट को इग्नोर। आर्ट अपने शहर में नंबर एक, इसमें राय नहीं दो, निकालो गिलोटीन, या फ्रेंड्स बने फो। इस गेम का सरपंच, माय A6 हिट द फ्लोर, लोग काफी साथ पर किया आर्ट को इग्नोर। आई डोंट नो व्हाट टू से, लेट्स जस्ट गो। आई मीन वी स्टिल हैव अबाउट 38-45 seconds टू गो इनटू द ट्रैक, इट्स ओनली बीन 53 seconds। गेम के साथ वेट लॉक, हर लाइन हेडशॉट, रैप में जब स्कोप नहीं था जाके लाया रेड डॉट, आई कुड ड्रॉप अ बेस्ट ऑफ विद सॉन्ग्स फ्रॉम गेम के साथ वेट लॉक। ओके, आई कुड ड्रॉप अ बेस्ट माय डेस्कटॉप, गाने चले मेरे तो करेंगे इनके हेड नॉट वो बॉय, आई एम ऑन फायर, किसको चाहिए स्मोक, अब ये रैप मनी लॉन्ग जैसे जूलियस कोच। वन सेकंड, वाओ बॉय आई एम ऑन फायर, किसको चाहिए स्मोक, फायर एंड स्मोक,
आई एम ऑन फायर, किसको चाहिए स्मोक, मतलब किसको चाहिए बीफ, आई एम ऑन फायर, हु वॉन्ट्स बीफ विद मी, जस्ट लेट मी नो। अब ये रैप मनी लॉन्ग जैसे जूलियस कोच, हु इज जूलियस कोच, ओके आई एम गोइंग टू चेक हु इज जूलियस कोच, आई डोंट नो हु दिस इज। अब ये रैप मनी लगे लॉन्ग जैसे जूल, ओके आई डोंट नो, दिस वीडियो इज गोइंग टू बी लॉन्ग, जूलियस कोच, जूलियस कोच ऑल्सो नोन एज ली जेंट कॉन्स्टेंटीन, वन ऑफ द टॉलेस्ट पर्सन एवर, ओके ही सफर्ड फ्रॉम जायंटिज्म, ओके सो जूलियस कोच इज वन ऑफ द टॉलेस्ट पर्सन एवर टू लिव ऑन द अर्थ, सो या दिस मेक सेंस नाउ। अब ये रैप मनी लॉन्ग जैसे जूलियस कोच, सो रैप मनी इज टॉल लॉन्ग दैट लाइक जूलियस कोच, ओके जैसे जूलियस कोच, यू नो दिस इज अ 1:38 फ्री स्टाइल एंड सो मेनी रेफरेंसेज, दिस कृष्णा का रेफरेंस गेम इज जस्ट वे अबव एवरी वन एल्स दैट आई हैव हर्ड। कुछ ला की डील करके तू खुश है दोस्त, हमने डील करी पर हम करते नहीं कुछ डिस्क्लोज, ट्राई टू ट्रैप मी, देखते इनके जाल मुझे, 2004 में भी आते ऐसे बार्स मुझे, ट्राई टू ट्रैप मी, देखते इनके जाल मुझे, सो जाल, सो आई कैन जाल इज रिलेटेड टू ट्रैप, राइट, ट्राई टू, दे ट्राई टू ट्रैप मी, दिखते इनके जाल मुझे, 2004 में भी ऐसे, 2004 में भी आते ऐसे बार्स मुझे, मुझे गया नहीं कहीं क्योंकि इस कला से प्यार मुझे, गीत ने दी चीख जब जिंदगी ने हार मुझे, हाँ मुझे सब दिखे क्लियर, दिल में ना फेयर, हसल मेरी सिंसियर, हाँ मुझे सब दिखे क्लियर, किया परसिवियर इसलिए आई एम स्टिल हियर, ओके स्टिल हियर February 2021, okay so is he finally going to come with his album called Still Here in February 2021, okay so that was Krishna with the key, and I cannot believe this, you know, this is a 1:38 freestyle that he has done, and my god this is going to be a long video. What man, this Krishna's reference game is all over the place, you know, this is his reference game is just way above everything, everyone that I've heard. The one person that I think personally that may come closer to him is Ginny, jiska reference game bahut bahut strong hai, but I think Krishna is on another level. So yeah, that was my reaction guys. If you like this video, please consider subscribing to the channel if you have not already. Like this video, press the bell icon if you have not already. And until then, stay safe, keep your family safe, and I'll see you in the next one.